हेलो एवरीवन, आई एम पंकज एंड वेलकम टू माय चैनल लेक्चर्स ऑन डिमांड विद आर्ट। आज मैं आपको बताऊंगा इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के बारे में। तो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग है क्या? इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग जो है एक टाइप का इलेक्ट्रोथर्मल नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग प्रोसेस है, जिसमें हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल करके जो इलेक्ट्रिक स्पार्क है वो प्रोड्यूस करते हैं टूल और वर्कपीस के बीच में। और वर्कपीस से जो मटेरियल रिमूव होता है वो कंप्लीटली जो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है इस इलेक्ट्रिक स्पार्क की वजह से, उस हीट एनर्जी का इस्तेमाल करके हम लोग वर्कपीस से मटेरियल जो है रिमूव करते हैं। नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग प्रोसेस मतलब वो मशीनिंग प्रोसेस जिनका हम लोग कुछ स्पेशल ऑपरेशंस के लिए ही इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग है, इसका इस्तेमाल हम लोग ऐसे मटेरियल्स की मशीनिंग के लिए करते हैं जो मटेरियल्स को जो हमारी कॉमन मेथड्स है उनसे मशीन कर पाना काफी मुश्किल होता है। मतलब जो मटेरियल्स जो कि बहुत ज्यादा हार्ड होते हैं और हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंट होते हैं, मतलब इनको अगर हम लोग हाई टेम्परेचर प्रोवाइड भी करें तो भी इनमें जो मेल्टिंग है उन वर्कपीस का वो नहीं होता। इस टाइप के मटेरियल्स की मशीनिंग के लिए हम लोग जो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग है इसका इस्तेमाल करते हैं। इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग का हम लोग जो क्रिटिकल ज्योमेट्रीज होती है उन्हें भी प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक जो बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में वो ये है कि जो आपका टूल और जो वर्कपीस है दोनों ही इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव होना चाहिए अगर हमें वर्कपीस से मटेरियल को रिमूव करना है। तो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में जो हमारा टूल होता है वो नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द जनरेटर या फिर जो पावर सप्लाई है उसके नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड रहता है, और जो वर्कपीस होता है वो पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड रहता है। उसके बाद पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो अप्लाई किया जाता है बिटवीन द टूल एंड वर्कपीस। उसके बाद जब हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करते हैं तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जनरेट होती है इस टूल और वर्कपीस के बीच में। एक और चीज की जो हमारा टूल है और ये जो वर्कपीस है दोनों की दोनों जो डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड है या फिर जो डाइलेक्ट्रिक मीडियम है उसके अंदर में इमर्ज रहता है, मतलब डूबे हुए रहते हैं। जनरली जो हम लोग डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड यूज करते हैं वो होता है केरोसिन या फिर डी आयोनाइज्ड वाटर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं एज अ डाइलेक्ट्रिक मीडियम। एक स्मॉल गैप जो है वो हम लोग मेंटेन रखते हैं टूल और वर्कपीस के बीच में, और इसी गैप के बीच में स्पार्क प्रोड्यूस होता है। और जब पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करते हैं उस टाइम पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस गैप में जनरेट होता है। जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड जो है जनरेट होती है इस टूल और वर्कपीस के बीच में, तो इस ये जो जो भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स इस टूल के ऊपर में प्रेजेंट है, इन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर में एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है वो अप्लाई होता है इस इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से। अगर ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है अगर ये ज्यादा है देन जो बॉन्डिंग एनर्जी है हमारा टूल और इलेक्ट्रॉन के बीच में, अगर इस बॉन्डिंग एनर्जी से ज्यादा अगर हो जाए इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इस टूल से निकलना शुरू हो जाते हैं। और इस एमिशन को हम लोग बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन का जो एमिशन है या जो इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकलना है इसे हम लोग कोल्ड एमिशन बोलते हैं। ये जो कोल्ड एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स है ये एक्सेलरेट होते हैं टुवर्ड द वर्कपीस, वर्कपीस की तरफ ये मूव करना शुरू करते हैं इस डाइलेक्ट्रिक मीडियम के थ्रू। जब ये कोल्ड एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स है ये निकलते हैं या फिर इस जो डाइलेक्ट्रिक मीडियम है इसके थ्रू ट्रेवल करके वर्कपीस के तरफ जाते हैं, तो ये और भी ज्यादा वेलोसिटी जो है उसे गेन करते हैं और एक्सेलरेट होते हैं। और इस ट्रेवलिंग के दौरान वर्क ये जो टूल से लेके जो वर्कपीस तक जाते हैं इस डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड के थ्रू, तो जो डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड में जो डाइलेक्ट्रिक मॉलिक्यूल्स है जो कि प्रेजेंट है उन डाइलेक्ट्रिक मॉलिक्यूल्स के साथ जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स है वो कोलाइड होते हैं। डिपेंड करता है कि जो डाइलेक्ट्रिक मॉलिक्यूल्स है इनका बॉन्डिंग एनर्जी कितना है, उसके हिसाब से जब ये कोलिजन होता है इलेक्ट्रॉन्स और डाइलेक्ट्रिक मॉलिक्यूल्स का, तो जो आयोनाइजेशन है ऑफ ये जो डाइलेक्ट्रिक मॉलिक्यूल्स है इनका आयोनाइजेशन होता है और इनसे भी जो इलेक्ट्रॉन्स और पॉजिटिव आयंस है वो अलग अलग होते हैं। जैसे जैसे जो इलेक्ट्रॉन है जो टूल से निकले हैं वो वर्कपीस के तरफ में एक्सेलरेट होकर जाते जाते हैं, उस टाइम पे और भी ज्यादा नंबर ऑफ पॉजिटिव आयंस और इलेक्ट्रॉन्स जो है कोलिजन की वजह से जनरेट होते जाते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं इस कोलिजन की वजह से जो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स और जो पॉजिटिव आयंस है वो जनरेट होते हैं इस डाइलेक्ट्रिक मीडियम में। तो जो कॉन्सेंट्रेशन है इस इलेक्ट्रॉन्स और नंबर ऑफ पॉजिटिव आयंस का
इतना ज्यादा बढ़ जाता है इस इलेक्ट्रिक गैप के बीच में, या फिर जो स्पार्क गैप है उसके बीच में जो डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड प्रेजेंट है, वहां पर जो कॉन्सेंट्रेशन है इस इलेक्ट्रॉन्स का और नंबर ऑफ पॉजिटिव आयंस का इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि उसे हम लोग इस तरीके से एक चैनल के थ्रू जो है हम लोग देख सकते हैं। उसे हम लोग बोल सकते हैं कि एक चैनल है इलेक्ट्रॉन्स का और या फिर आयंस का, और इसी को हम लोग जो है एक प्लाज्मा चैनल भी बोलते हैं। और इस प्लाज्मा चैनल का जो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है वो इतना ज्यादा कम होता है कि जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स है वो बहुत ही ज्यादा स्पीड के साथ, हाई वेलोसिटी के साथ ये जो वर्कपीस है इसके तरफ मूव करते हैं, और जो भी पॉजिटिव आयंस है वो इस चैनल के थ्रू टूल के तरफ मूव करते हैं। जो हाईली कंसंट्रेटेड मूवमेंट होता है इलेक्ट्रॉन्स का टूल से लेके वर्कपीस के तरफ, और पॉजिटिव आयंस का वर्कपीस से लेके टूल के तरफ, इसे हम लोग बोलते हैं एवलेंच मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। और ये जो मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है या फिर जो एवलेंच मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इसे हम लोग एज अ स्पार्क जो है वो देख सकते हैं, या फिर ये जो मूवमेंट है एक स्पार्क की तरह दिखता है। और इस तरीके से जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो हीट एनर्जी में जो है स्पार्क के थ्रू कन्वर्ट होती है। जब ये इलेक्ट्रॉन्स मूव होते हैं टूल से लेके वर्कपीस के तरफ में, और जो पॉजिटिव आयंस है वो मूव करते हैं वर्कपीस से लेके टूल के तरफ में, उस टाइम पर जो भी काइनेटिक एनर्जी है इस जो इलेक्ट्रॉन और आयंस की, वो कन्वर्ट होती है इनटू द थर्मल एनर्जी। उसके बाद जब ये इलेक्ट्रॉन्स कोलाइड करते हैं वर्कपीस के ऊपर में, उस टाइम पे जिस जिस पॉइंट पर ये इलेक्ट्रॉन्स कोलाइड करते हैं उस पॉइंट का टेम्परेचर जो है बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ऑलमोस्ट 10,000 डिग्री सेल्सियस तक जो है टेम्परेचर उस पॉइंट पर बढ़ जाता है। और इस वजह से जो है इंस्टेंटेनियस जो राइज इन टेम्परेचर हो रहा है ऑलमोस्ट 10,000 डिग्री सेल्सियस तक, उस वजह से जो वर्कपीस का मटेरियल है वो इंस्टेंटेनियसली या फिर जो तुरंत है वो वेपराइज हो जाता है। और साथ ही में जो आजू जो उसके सराउंडिंग एरिया है वहां का भी टेम्परेचर बढ़ जाता है, और जो मेल्टिंग है वर्कपीस का वो भी यहाँ पर होता है। और जब मेल्टिंग होता है वर्कपीस का उस टाइम पे जो मटेरियल रिमूवल है वो कंप्लीटली मटेरियल रिमूव नहीं होता, बल्कि जिस उस पॉइंट पर जो मटेरियल मेल्ट होता है और उसके सराउंडिंग में एक क्रेटर के तौर पे जो है इस टाइप से क्रेटर के तौर पे जो मोल्टन मेटल है वो जमा हो जाता है। जैसे ही हम लोग पावर सोर्स को बंद कर देते हैं तो जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो भी कंप्लीटली हट जाता है, जिस वजह से ये जो प्लाज्मा चैनल बना है ये प्लाज्मा चैनल भी जो है हट जाता है। मतलब इसे हम लोग बोल सकते हैं कि जो प्लाज्मा चैनल है ये कोलैप्स हो जाता है। और जब ये प्लाज्मा चैनल कोलैप्स हो जाता है उस टाइम पर एक शॉक वेव जनरेट होती है, और ये जो शॉक वेव है इस शॉक वेव की वजह से जो भी मोल्टन मटेरियल एज ए क्रेटर, जो क्रेटर के तौर पे मोल्टन मटेरियल जमा हुआ है, ये कंप्लीटली रिमूव हो जाता है शॉक वेव की वजह से। तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि जो मटेरियल रिमूवल होता है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में वो इस शॉक वेव की वजह से मटेरियल रिमूव होता है, जब हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस को बंद कर देते हैं, पावर सोर्स को बंद कर देते हैं उस टाइम पे। जैसा कि हम लोग जानते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में जो वर्कपीस है उसे पॉजिटिव रखते हैं, और जो हमारा इलेक्ट्रोड है या फिर जो टूल है उसे हम लोग नेगेटिव रखते हैं। तो जो भी इलेक्ट्रॉन्स है वो ट्रेवल करते हैं वर्कपीस के ऊपर में, वर्कपीस पर स्ट्राइक करते हैं, उसका टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं और मटेरियल को जो है एज मेल्टिंग या फिर वेपोराइजेशन के थ्रू जो है वो रिमूव करते हैं। इसी तरीके से जो वर्कपीस है उस वहां से भी जो पॉजिटिव आयंस है वो मूव करते हैं टुवर्ड द टूल। इस टूल सरफेस के ऊपर में वो जो पॉजिटिव आयंस है वो भी कोलाइड करते हैं, और इस वजह से जो टूल है उसका भी वियरिंग होता है। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पर मटेरियल कंप्लीटली रिमूव कैसे होता है। उससे पहले मैं बता दूं कि हम लोग जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में वोल्टेज पल्स को सप्लाई करने के लिए, क्योंकि हमें इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में स्पार्क चाहिए रहता है ना कि आर्क। इसीलिए हम लोग जो है इस जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं जो कि वोल्टेज पल्सेस को हमें सप्लाई करता है। हमें कांस्टेंट वोल्टेज की यहाँ पर जरूरत नहीं होती, क्योंकि हमें यहाँ सिर्फ स्पार्क चाहिए रहता है ना कि आर्क। क्योंकि जब हम लोग आर्क का इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिक आर्क का, तो उस टाइम पे एक पर्टिकुलर पॉइंट पर ही जो मटेरियल है उसका रिमूवल होता है। लेकिन जब हम लोग स्पार्क का इस्तेमाल करते हैं उस टाइम पे जो टूल सरफेस है उसके हर एक पॉइंट से इलेक्ट्रॉन जो है वो एमिट होता है, वर्कपीस के ऊपर में कोलाइड करता है और मटेरियल जो है उसका रिमूव करता है। सपोज ये टूल है, उसका सरफेस जो है इसके हर एक पॉइंट से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, इस टूल सरफेस के हर एक पॉइंट से इलेक्ट्रॉन निकल के
इस वर्कपीस सरफेस के ऊपर में कोलाइड करेगा और इस तरीके से जो वर्कपीस है उसका मटेरियल जो है वो रिमूव करेगा। अब बात कर लेते हैं कि इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के क्या क्या टिपिकल पैरामीटर्स है और क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग पैरामीटर से। स्पार्क गैप पहला जो टिपिकल पैरामीटर है वो हम लोग 0.0125 से लेके 0.125 mm का मेंटेन करके रखते हैं टूल और वर्कपीस के बीच में। उसके बाद करंट जो हम लोग सप्लाई करते हैं वो ऑलमोस्ट 0.5 से लेके 400 एम्पियर का हम लोग सप्लाई करते हैं। उसके बाद जो वोल्टेज रहता है जो हम मेंटेन करके रखते हैं वो होता है ऑलमोस्ट 40 टू 300 वोल्ट का। जो हमें सरफेस फिनिश मिलता है वो अगर रफ सरफेस फिनिश की हम लोग बात करें तो 3 टू 10 माइक्रोमीटर और या फिर जो फिनिश वाला है उसका 0.8 से लेके 3 माइक्रोमीटर ये जो है फिनिश वाले के लिए सरफेस फिनिश मिलेगा। उसके बाद जो पल्स ड्यूरेशन है वो ऑलमोस्ट 2 से लेके 2000 माइक्रोसेकंड्स तक के लिए हम लोग जो वोल्टेज पल्स है वो सप्लाई करते हैं। उसके बाद डाई इलेक्ट्रिक प्रेशर जो है वो 0.2 MPa से कम का हम लोग सप्लाई करते हैं। उसके बाद जो मेटल रिमूवल रेट है वो 16.4 सेंटीमीटर क्यूब पर आवर पर 20 एम्पियर ऑफ करंट से लेके 250 सेंटीमीटर क्यूब पर आवर पर 20 एम्पियर ऑफ करंट तक का जा सकता है। ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के तो पहला कैरेक्टरिस्टिक है कि हम लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी वर्कपीस को मशीन करने के लिए, लेकिन उसके लिए कंडीशन ये है कि वो जो हमारा वर्कपीस है वो इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव होना चाहिए। उसके बाद अगर हम लोग मटेरियल रिमूवल रेट की अगर हम लोग बात करें या फिर जो मटेरियल रिमूवल है वो मेनली डिपेंड करता है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में जो भी थर्मल प्रॉपर्टीज होंगी उस वर्कपीस की, ना कि जो स्ट्रेंथ और हार्डनेस जैसी प्रॉपर्टीज है उन पर जो मटेरियल रिमूवल है वो डिपेंड करता है। मटेरियल रिमूवल रेट कंप्लीटली डिपेंड करेगा जो भी उसकी थर्मल प्रॉपर्टीज है उसके ऊपर। उसके बाद जो टूल है वो भी इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव होना चाहिए हमारे इस इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में, और जो टूल वियर भी है वो भी डिपेंड करता है जो थर्मल प्रॉपर्टीज है टूल मटेरियल की उसके ऊपर में। उसके बाद जो रैपिड हीटिंग और जो कूलिंग होता है इस इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में, साथ ही में जो पर्टिकुलर पॉइंट पर टेम्परेचर इंक्रीज होता है उस वजह से क्या होता है कि जो सरफेस हार्डनिंग है वो हो जाता है जो कि एक डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक है। उसके बाद जो इलेक्ट्रोड मटेरियल हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जो मटेरियल्स एज इलेक्ट्रोड हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो है ग्रेफाइट, इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीजन फ्री कॉपर, टेलरियम कॉपर और ब्रास जैसे मटेरियल्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं एज ए इलेक्ट्रोड। अब हम लोग बात कर लेते हैं इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के क्या क्या एडवांटेजेस है, क्या क्या डिसएडवांटेजेस है और क्या क्या एप्लीकेशंस है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग एडवांटेजेस से। पहला एडवांटेज है कि कॉम्प्लेक्स शेप्स कैन बी मशीन। इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में जो भी कॉम्प्लेक्स शेप्स है हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं। उसके बाद एक्सट्रीमली हार्ड मटेरियल टू क्लोज टॉलरेंस, जो भी बहुत ज्यादा हार्ड मटेरियल्स होते हैं जिनकी कन्वेंशनल मशीनिंग प्रोसेस से मशीन करना काफी डिफिकल्ट होता है, उस टाइप के मटेरियल्स को हम लोग क्लोज टॉलरेंस तक मशीन कर सकते हैं। मतलब जो शेप हमें चाहिए, जो ज्योमेट्री चाहिए, हम लोग वो अचीव कर सकते हैं। उसके बाद वेरी स्मॉल वर्क वेयर कन्वेंशनल कटिंग टूल्स मे डैमेज द पार्ट फ्रॉम एक्सेस कटिंग प्रेशर। जो भी एकदम स्मॉल के डेलिकेटेड वर्क है या फिर स्मॉल वर्क पीस के ऊपर में अगर हमें कोई मशीनिंग परफॉर्म करनी है, अगर हम लोग उसे कन्वेंशनल मेथड के थ्रू परफॉर्म करते हैं तो हो सकता है कि हमारा जो वर्क पीस है वो डैमेज हो जाए। बट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में हम लोग उस टाइप के वर्क पीस के ऊपर में काफी इजीली मशीनिंग कर सकते हैं। उसके बाद नो डायरेक्ट कांटेक्ट बिटवीन टूल एंड वर्क पीस और टूल के बीच में किसी भी टाइप का डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होता। उसके बाद गुड सरफेस फिनिश कैन बी ऑब्टेन, एक अच्छा सरफेस फिनिश जो है हम लोग ऑब्टेन कर सकते हैं ईडीसी मतलब इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के थ्रू। उसके बाद वेरी फाइन होल कैन बी मशीन, बहुत सारा फाइन होल्स अगर हमें प्रोड्यूस करने हो तो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के थ्रू हम लोग वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम लोग डिसएडवांटेज की बात करें तो जो मटेरियल रिमूवल रेट है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में वो बहुत ही ज्यादा स्लो है। उसके बाद जो पावर कंजम्पशन होता है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में वो भी बहुत ज्यादा होता है, और जो टूल वियरिंग है या जो टूल का खराब होना वो भी बहुत ज्यादा होता है। उसके बाद अगर लोग एप्लीकेशन की बात करें तो डाई मेकिंग, मोल्ड मेकिंग और जो स्मॉल होल ड्रिलिंग है वहां पर इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग का इस्तेमाल होता है। यही था हमारा कंप्लीट लेक्चर इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के ऊपर में। अगर इस बारे में आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।